वृत्ति प्रभाकर वृत्ति प्रभाकर ग्रंथ में पेज नंबर दो और दो पेज के ऊपर इकतीस नंबर का शीर्षक है ठीक है देखिए भाई तो धर्मी ज्ञानवादी करी धर्मी ज्ञानवादी करी शंक पीतता का अनध्यास और उपाध्याय करीता का अनुवाद दोष जो धर्मी ज्ञानवादी है अर्थात अध्यास के लिए अधिष्ठान का सामान्य ज्ञान कारण है ऐसा मानने वाले लोग सांप्रदायिक लोक वेदांति ऐसे जो धर्मी ज्ञानवादी उनके द्वारा अब इस बात को बताया बताया जाएगा कि शंक में पीतता का जो अध्यास है वह स्वरूपाध्यास नहीं है अतः पीतता का अनाध्यास बता दिया ठीक और उपाध्याय के द्वारा उनके कहने का अनुवाद और पुनः उपाध्याय उनके मत पर दोष देता है पंक्ति देखिए या स्थान में भी धर्मी ज्ञानवादी यह कह है क्या कि जहाँ शंक में पीतरूप का अध्यास होवे जैसे रज्जू के ऊपर सर्प का होता है और शुक्ति के ऊपर रजत का अध्यास होता है उस प्रकार जहा जब शंख में रूप का अध्यास होवे तहा की न्यायी पीतिमा का स्वरूप से अध्यास नहीं जैसे रज्जु के ऊपर स्वरूप का रज्जु के ऊपर सर्प का अध्यास अध्यास है शुक्ति के ऊपर रजत का अध्यास स्वरूपाध्यास है उसी प्रकार शंख पर पीतता का अध्यास स्वरूपाध्यास नहीं है फिर कैसा है तो दुष्टांत देकर समझा रहे हैं कि जैसे जपा कुसुम में रक्तता का अध्यास स्वरूपाध्यास नहीं है किंतु संसर्गाध्यास है रक्तता का संबंध कुसुम में प्रतीत न होकर स्फटिक में प्रतीत हो रहा है तानेर उसने संबंध स्फटिक में उत्पन्न हुआ ये माना जाता है उसी प्रकार शंख में पीतता का जो अध्यास है वह स्वरूपाध्यास नहीं है किंतु संसर्गाध्यास है यह कह रहे हैं किंतु जैसे स्पटिक में जपा कुसुम वृत्ति जासवंद के फूल के ऊपर लवित्य लालपना लवित्य के संसर्ग का अध्यास है ठीक है ना लवित्य के संसर्ग का अध्यास है संसर्ग संबंध लवित्य का संबंध जपा कुसुम के साथ है वहां प्रतीत न होकर प्रतीत होता है कहाँ पर स्पटिक संसर्ग का अध्यास है तैसे नेत्र संबंधी पीतिमा पीति के संबंध का शंकर में संक्रम है, जैसे वह जपा स्पटिक के नीचे जपा कुसुम धरा हुआ है पास में ही पड़ा है उसका संबंध वहां ना स्फटिक में भाषित हो रहा है उस प्रकार यहां पर भी विद्यमान है पीतिमा कहा नेत्र में किंतु नेत्र में विद्यमान पीतिमा नेत्र में प्रतीत न होकर उसका संबंध प्रतीत हो रहा है कहा शंख ने वही करें। नेत्र नेत्रवृत्ति मतलब नेत्र में विद्यमान कौन पीत, पीत संबंधी पीतिमा पीत द्रव्य के संबंधी जो पीलेपना पीतिमा पीतिमा पीलेपना गुण है रूप है वो वो आश्रय के बिना रह नहीं सकता अतः नेत्र में विद्यमान है कौन पीत कोई द्रव्य और उसके आश्रित है कौन पीतिमा तो पीत संबंधी पीतिमा के संबंध का अध्यास संभव है जैसे स्पटिक के नीचे हुआ जपा कुसुम उसका ज्ञान बिना स्पटिक में लवित्य का भ्रम हो नहीं सकता उसी प्रकार इधर भी प्रतिमा का ज्ञान के बिना शंख में के संबंध का अध्यास हो नहीं सकता है तो पीत के ज्ञान बिना ताके संबंध का अध्यास संभव है नहीं जाते पीत के में नेत्र का उपयोग होने थे इसलिए पीत पित्त अर्थात नेत्र में विद्यमान जो पीतिमा का आश्रयभूत पीत द्रव्य उसके ज्ञान में नेत्र का क्या है उपयोग के ज्ञान में नेत्र का उपयोग होने थे शंक पीत के अध्यास में भी इसलिए शंख में जो पीत का अध्यास होता है उसमें भी परंपरा से उपयोग है किसका <Canada> नेत्र का तो शंख पीत के अध्यास में भी परंपरा से नेत्र का उपयोग है या ते इसलिए पीतम शंकम चक्षुषा पश्चा मैं चक्षु के द्वारा पीले शंख को देख रहा हूं यह अनुव्यवसाय संभव है क्योंकि चक्षु का उपयोग साक्षात न होने पर भी परंपरा से है या और शंख में पीत रूप का संबंध अनिर्वसनीय है शंख में पीत रूप अनिर्वसनीय उत्पन्न हो रहा है पीत रूप का संबंध अनिर्वसनीय उत्पन्न होता है याद या है की भी आपत्ति आपत्ति भी नहीं अन्य की आपत्ति आपत्ति प्राप्ति अन्यता ख्यातिवाद भी गले में नहीं पड़ रहा है क्योंकि अनिर्वसनीय संबंध की क्या मानी है इस रीति से धर्मी ज्ञानवादी कहे तो ताकी उक्ति में यह पूछा चाहिए लग गया इस प्रकार यदि धर्मी ज्ञानवादी समाधान देते हैं तो उनको यह पूछना चाहिए ऐसा कौन कहता है उपाध्याय इस रीति से धर्मी ज्ञानवादी कहे तो ताकि उक्ति में यह पूछा चाहिए क्या शंक में, पीत रूप के संसर्गा का हेतु पित्त पीतता का ज्ञान है बराबर रूप का हो रहा है। और उसके लिए कारण है कौन पीत पित्तता का ज्ञान इतनी बात तो ठीक है किंतु वह जो पीत पीतता का ज्ञान है वो कहा हो रहा है बताओ ऐसा पूछ रहा है कौन उपाध्याय सो सो मतलब नयन ही पित्त के पीतता का प्रत्यक्ष ज्ञान होवे नयन में ही विद्यमान पित्त के पित्त द्रव्य का जो पीतिमा उसका ज्ञान हो रहा है पित्त के पित्त का प्रत्यक्ष ज्ञान होवे हैं अथवा शंख देश में पीत द्रव्य प्राप्त होवे नेत्र में विद्यमान ने पीत द्रव्य शंख में जाकर पहुंचता है और शंख में वो पीत द्रव्य जाता है वहां पर उस पीत द्रव्य का ज्ञान होता है अथवा नेत्र में ही ज्ञान होता है बताओ ऐसा प्रश्न कर रहा है कौन उपाध्याय अथवा शंख देश में पीत द्रव्य प्राप्त होवे है ताकि पित्त का प्रत्यक्ष ज्ञान होवे लग गया जो प्रथम पक्ष कहे तो पहला पक्ष मतलब कौन सा नेत्र विद्यमान है तो नयन पीत द्रव्य से नयन स्तंजन की नाई नेत्र संयोग क्या थे ताका चाक्षुष प्रत्यक्ष तो हो नहीं। क्योंकि जैसे नेत्र में अंजन लगाते अपना ही नेत्र कांजन अपने को दिखता है क्या नहीं, नहीं। क्योंकि अत्यंत समीप है उस प्रकार नेत्र में विद्यमान जो पित्त पितिमा उसका ज्ञान नेत्र से होता है फिर उसका संबंध अनिर्वसनीय शंक में उत्पन्न होता है ऐसा यदि मानेंगे धर्म ज्ञानवादी तो उनका कहना ठीक नहीं है क्योंकि नेत्र में विद्यमान जो पित्त पितिमा पित है उसका ज्ञान अंजन की तरह हो ही नहीं सकता अंजन की नाई नेत्र संयोग क्या संभव उसके साथ नेत्र का संयोग ही नहीं बनेगा नेत्र का पित्त पित्त के साथ संयोग ही हो गए, तो हो तो हो नहीं बनेगा ज्ञान कहा से होगा तो याते नयनस्त पीत गोचर परोक्ष वृत्ति अतः नयन में विद्यमान जो पित्त पित पीतिमा है उसका ज्ञान होगा तो कैसा मानना पड़ेगा परोक्ष मानना पड़ेगा नहीं। पीत गोचर परोक्ष वृत्ति होवेगी परोक्ष वृत्तिस्त साक्षी थे और उस परोक्ष वृत्ति में विद्यमान जो साक्षी उस साक्षी के द्वारा शंख की पीतता का अपरोक्ष प्रकाश नहीं हो पेगा शंख में जो पीतता है उसका अपरोक्ष ज्ञान उससे होगा नहीं और किसी प्रकार से नयनस्त पित्त पित पीतता गोचर वृत्ति माने नयन में विद्यमान जो पित्त पित पित्तिमा, उसको विषय करने वाली पहले तो चाक्षुतृत्ति हो ही नहीं सकती अंजन की तरह और जबरदस्ती किसी प्रकार से मानते हैं तो भी किसी प्रकार से नयनस्त पित्त पितता गोचर माने तो भी में अभिव्यक्त साक्षी से है नहीं? उस विषय करने वाली जो चाक्षुमी में वृत्ति चाक्षु में है और उस वृत्ति में अभिव्यक्त जो साक्षी उस साक्षी से नयन देशस्त पित्त पित्तता मात्र का संबंध है नयन देशस्त जो पित्त पित पीतता मात्र का क्या है उसका ही संबंध है से और में के संबंध से संबंध नहीं साक्षी का न तो संबंध के साथ है न नंख में विद्युत शंख में शंख के पित्तता के साथ है शंख से और शंक में पित्तता का जो संबंध तो उस संबंध से साक्षी का संबंध नहीं याते देख का और शंख में प्रीतिमा के संबंध का साक्षी से असंबंध होने थे शंख के साथ भी साक्षी का क्या नहीं है संबंध नहीं है और शंक में जो नहीं उस का संबंध उसके साथ भी शंख का और शंक में प्रीतिमा के संबंध का साक्षी से असंबंध होने थे साक्षी का कोई संबंध न होने के कारण असंबंध होने थे प्रकाश नहीं हुआ शंक में पीतता का जो प्रकाशन हो रहा है उसका प्रकाशन नहीं होना चाहिए उस पित्तता का ध्यान पित्त शंक ऐसा ध्यान नहीं होना चाहिए तात्पर्य है क्या जपा कुसुम संबंधी रक्तता के अनिर्वचनीय संबंध की स्पटिक में उत्पत्ति हो गए बराबर स्पटिक के नीचे धरा हुआ है कौन जपा कुसुम और जपा कुसुम में रक्तता का क्या है संबंध किंतु रक्त का संबंध रक्तता का संबंध लाल पने का संबंध जो जपा कुसुम के साथ है वो उसमें प्रतीत न होकर कहा प्रतीत हो रहा है स्पटिक में जपा कुसुम संबंधी रक्तता के अनर्वचनीय संबंध की स्पटिक में उत्पत्ति हो गए तथा तो रक्तता और स्पटिकता तथा रक्तता का संबंध ये तीनों पदार्थ पूर्व में होने थे एक वृत्ति में अभिव्यक्त साक्षी के विषय हो गए सामने क्या क्या पढ़ी है रक्तता है स्फटिक है, है कि नहीं रक्तता एक और स्पटीक स्पटीक पना, स्पटीक दो तथा रक्तता का संबंध स्फटिक में जो अनिर्वसनीय उत्पन्न हुआ है वो तीन बात हो गई तथा रक्तता का संबंध तीनों पदार्थ पूर्व देश में होने थे पूर्व देश में मतलब सामने पड़े हुए हैं होने के कारण एक वृत्ति में अभिव्यक्त साक्षी के विषय हो गए एक वृत्ति में जो अभिव्यक्त साक्षी उसके विषय वो तीनों बन सकते हैं स्फटिक रक्तता और रक्तता का संबंध एक वृत्ति में अभिव्यक्त साक्षी के विषय हो गए और पीत शंका अध्यास में प्रतिमा नयन देश में है और पीतशंख का जहाँ अध्यास होता है वहां पर प्रीतिमा का शंख में है क्या नहीं वो कहा पढ़ी है नयन में पड़ी है और उसको विषय करने वाली वृत्ति नयन में ही है तो उस वृत्ति का विषय और उस वृत्ति में विद्यमान साक्षी का विषय कौन बनेगा केवल नयन शंक और शंक में संबंध ये दोनों का संबंध साक्षी के साथ नहीं है और पीत शंका नयन देश में और पीतिमा के संबंध सहित शंक पीतिमा का संबंध सहित जो शंख पूर्व देश में सामने पड़ा है

नयन देशस्त पित्त के ज्ञान में बराबर नयन देश में विद्यमान जो कौन पित्त, पित्त के ज्ञान में नेत्र का उपयोग है? है कि नहीं यह प्रथम पक्ष संभव है नहीं फिर दूसरा पक्ष मानेगा वो दूसरा पक्ष है क्या नयनस्त पित्त प्रतिमा जाकर पहुंच जाती है का शंकर में वहां जाकर उसका ज्ञान होता है तब तो एक वृत्ति के विषय बन जाएंगे ऐसा कहेंगे प्रथम पक्ष संभव नहीं जाते देश में प्राप्त हुए शंक देश में प्राप्त तो हुई।, प्राप तो हुई है कौन पित्त द्रव्य पित्त द्रव्य की पित नेत्र से हो, तो हो जाएगा शंख में पित्तता के अनिर्वसनीय संबंध की उत्पत्ति हो गई उसके बाद शंख में पित्तता के क्या होता है अनिर्वसनीय संबंध उत्पन्न होता है बराबर नेत्र पित्त पितिमा शंख में जाकर कर पहुंच जाती है वहां जाकर उसका ध्यान होता है फिर उसका संबंध अन्य उत्पन्न होता है किसने? शंख में शंख में अनिर्वसनीय संबंध की उत्पत्ति हो गया लग गया जैसे कुसुंब में संबंधी पट में कुसुम्ब कु मतलब द्रव्य विशेष लाल रंग उसके संबंधी हुआ कौन पट हम्म लाल रंग दिया ना किसको पट को तो उस पट के संबंधी हुआ कौन कुसुम द्रव्य लाल द्रव्य जैसे कुसुम में संबंधी पट में कुसुम द्रव्य रूप द्रव्य के रूप की है कि नहीं रूप किसका है कुसुम द्रव्य का है किंतु प्रतीति का होती है पट में कुसुम द्रव्य के रूप की पट में प्रतीति हो गया है तहा एक वृत्ति में अभिव्यक्त साक्षी से कुसुम और रक्तरूप तथा तत्संबंधी पट का प्रकाश हो गए हैं क्योंकि तो एक ही वृत्ति में अभिव्यक्त साक्षी उस काक्षी का संबंध तीनों के साथ है अतः पट का प्रकाशन कुसुम्भ द्रव्य का प्रकाशन और कुसुम्भ द्रव्य का पट में जो संबंध उसका प्रकाशन एक ही साक्षी के द्वारा हो जाता है ता एक वृत्ति में अभिव्यक्त साक्षी से कुसुम्ब और रक्तरूप तथा तत्सबी पट का प्रकाश हो गए और स्फटिक में लौहित्य भ्रम होवे हैं दूसरा दृष्टांत स्फटिक में क्या होता है लोहित्य का भ्रम और स्फटिक में लहित्य भ्रम होवे का प्रकाश होवे है निखिल मतलब सबका स्फटिक का जपा कुसुम का और जपा कुसुम की जो लालिमा जिसका संबंध स्फटिक में प्रतीत हो रहा है उसका सबका प्रकाशन एक साक्षी से हो जाता है अभिव्यक्त साक्षी से

क्या उस प्रतिमा भी है क्योंकि तो प्रतिमा का ध्यान अभी नेत्र में नहीं हो रहा है शंख में पहुंची हुई प्रतिमा का ध्यान नेत्र से हो रहा है है कि नहीं तो वहां नेत्र गए नेत्र की वृत्ति गई है तो उस वृत्ति का विषय फिर कौन शंखि द्रव्य और उसका संबंध जो शंख के साथ है तीनों का प्रकाशन हो जाएगा ये कह रहे धर्मी ज्ञानवादी तो ऐसे शंख भ्रम विषय भी नयन मतलब देश से निश्रुत मतलब नयन देश से निकली हुई कौन पित्त पित्त भी शंक देश में प्राप्त हो गए ताकि अनिर्वचनीय संबंध की शंक में उत्पत्ति हो गए और उसके अनिर्वचनीय संबंध की शंक में क्या होती है उत्पत्ति अनिर्वचनीय संबंध की शंक में उत्पत्ति हो गए यह द्वितीय पक्ष माने तो उक्त दोष नहीं कहे थे पित्त पित्त और शंक एक देशस्थ होने थे पित्त पित्त भी पहुंच चुका है कहां पर शंक शंका भी वहीं पर पड़ा है शंका एक देशस्थ होने थे पित्त पित्त गोचर मतलब पित्त पित्त को विषय करने वाली चाक्षुवृत्ति में अभिव्यक्त साक्षी से सबका प्रकाश हो जाएगा किसका किसका शंख और शंख में पीतता के का नहीं नहीं, में का संसर्ग, संसर्ग का प्रकाश पीत शंख में जो पीतता का संसर्ग संबंध संसर्ग का प्रकाश मानने में कोई बाधक है कि नहीं और फिर उस प्रकृति के साथ भी विरोध प्रकृति का भी बात नहीं होगा चक्षुषा पीत शंकम पश्चामी इसका भी बात नहीं होगा इस रीति से शंक देश में प्राप्त जो पीला पित, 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 द्रव्य पित्त पित, ताकि पीतता अनिर्वचनीय संसर्ग की उसकी पित्तता का अनिर्वचनीय संबंध उत्पन्न होता है किसमें शंक में संसर्ग की संबंध की शंख में उत्पत्ति हो गए शंकदेश्त का प्रत्यक्ष नेत्रजन्य हो शंख में विद्यमान शंख तक पहुंच चुकी जो नेत्र की कौन पित्त उसका प्रत्यक्ष होता है किससे नेत्र ने से। ने। ने। शंख देशस्त पीतपित्त का प्रत्यक्ष नेत्रजन्य हो गये तैसे शंख में संसर्गा और शंख में क्या होता है फिर संसर्गा याते परंपराते शंक पीत अध्यास में भी नेत्र का उपयोग होने थे परंपराते नेत्र का उपयोग है किसमें शंक पीत अध्यास में शंक में प्रतीत होने वाले जो पीतता उस पीतता के अध्यास में परंपरा से उपयोग है किसका नेत्र कैसे परंपरा से नेत्र की वृत्ति गई है शंक उसने ग्रहण किसको किया शंक में पहुंची हुई जो पित्त पित्तिमा उसका ग्रहण करने के लिए उपयोग है किसका नेत्र का किंतु उस पित्त पीतता का संबंध अनिवस उत्पन्न होता है किसमें शंकर में है कि नहीं और उस एक वृत्ति के द्वारा एक वृत्ति में अभिव्यक्त साक्षी से, से सबका प्रकाशन हो जाता है यद्यपि शंकस्त शंक में जो पीतता का अनिवस संबंध उत्पन्न होता है बराबर है कि नहीं क्या उसमें साक्षात तो उपयोग नहीं है किसका नेत्र किंतु परंपरा के उपयोग शंक में प्रतीत शंख में उत्पन्न हुआ जो पित्तता का संसर्ग वो किसका है शंख में शंक तक पहुंची हुई पित्त पित्तता का और उस पित्त पित्तता का ग्रहण करने के लिए उपयोग है किसका चक्षु का इस प्रकार थे परंपरा थे शंख पिताध्यास में भी नेत्र का उपयोग होने थे चाक्षुत्व प्रतीति संभव है चक्षुशापित पित्त शंकम पश्चामी यह प्रती भी हो जाएगी प्रती संभव है यह धर्मी ज्ञानवादी की उक्ति भी संभव है अभी तक जो तो बताया वो धर्मी ज्ञानवादी ने बताया अब उपाध्याय बोल रहा है यह भी उनका कहना ठीक नहीं है काहे थे शंक देश में पीत रूप वाले वित्त का निर्गमन होवे तो पीतता की शंक में प्रतीति सकल दृष्टा को ही चाहिए एक वाक्य में खंडन कर दिया क्या शंक में पहुंच चुके हैं कौन नेत्रस्त पित्त पित्तिमा और वहां पित, पित्तिमा का ज्ञान नेत्र से हो रहा है तो दस लोग देख रहे हैं उष्णकों को तो सबको उस पित्त पित्तिमा का क्या होना चाहिए ज्ञान होना चाहिए होता है क्या अपन नेत्रस्थ पित्त पित्ती वा शंख में पहुंचती है यह कहना ठीक नहीं शंख देश में पितृ रूप वाले पित्त का निर्गमन होवे तो पित्त दाकी शंख में प्रतिति सकल दृष्टा को ही चाहिए होती है क्या नहीं अतः कुल मिलाकर क्या अभ्यास के लिए कारण धर्म धर्मी ज्ञानवादी का कहना ठीक नहीं है कि होने के लिए कारण का सामान्य ज्ञान होता है है जिसको धर्मी कहते हैं यह कहना ठीक नहीं कौन रहा है? उपाध्याय है। तो उपाध्या ने उसका समाधान देंगे पुनः उपाध्याय पुनः दोष दिखाएंगे वो सब इस बत्तीस नंबर के शीर्षक में आएगा लोग ॐ पूर्ण पूर्णमिद पूर्णा पूर्णं गच्छस्य पूर्णमादाय पूर्णमे